हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आपका स्वागत है मेरे चैनल राखी की रसोई में। तो आज मैं आपके साथ एक काढ़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये काढ़ा सर्दी जुखाम बुखार के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है, काफ़ी अच्छा रहता है। जैसे कि हम बार बार दवाइयाँ लेते हैं, इससे हमारी हेल्थ पे काफ़ी बुरा असर पड़ता है इन दवाइयों से, और साइड इफ़ेक्ट भी हो जाते हैं। खासकर छोटे बच्चों और बूढ़ों जिनकी इम्यूनिटी सिस्टम वीक होती है, तो बच्चों और बड़ों के लिए ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये हमारी किचन में मिलने वाले सामान से ही बन जाता है और इससे सर्दी खांसी और बुखार में आप आराम से ले सकते हैं और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है और इसको हम 3 से 4 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम काढ़ा कैसे बनाएंगे और काढ़े में हमें क्या क्या सामान लगेगा। यहाँ पे मैंने इंडक्शन पे एक कढ़ाई रख दी है। आप गैस पे भी इस काढ़े को बना सकते हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे 1 गिलास पानी। पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा, फिर हम इसमें ऐड करेंगे ये काली मिर्ची। 10 से 12 काली मिर्ची हैं। काली मिर्ची गले के लिए बहुत अच्छी होती है, एंटीबैक्टीरियल होती है और इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करती है। तो अब हम इसमें ये काली मिर्ची डाल देंगे। 3 से 4 इसमें हम लौंग डालेंगे। लौंग भी बलगम को हटाने का काम करती है और ये भी एंटीबैक्टीरियल होती है और खांसी में ये काफ़ी असरदार होती है। तो अब हम इसमें ये लौंग भी ऐड कर देंगे। अब हम इसमें 1 चम्मच के करीब अजवाइन ऐड करेंगे। अजवाइन सीने की जकड़न को ठीक करता है और खांसी जुकाम में भी राहत देता है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ये 1 चम्मच जितना अजवाइन। इसमें ऐड करेंगे एक ऐसी असरदार चीज जो सर्दी खांसी में काफ़ी असरदार होती है, सर्दी खांसी को आसानी से ठीक कर देती है और ये हमारी किचन में तो हमेशा रहती ही है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ये अदरक। तो अदरक आसानी से मिल जाता है काफ़ी, और अदरक नहीं हो आपके पास तो अदरक की जगह आप सौंठ भी यूज़ कर सकते हैं। तो आधा चम्मच आप सौंठ यूज़ कर सकते हैं। सौंठ भी अदरक का ही बना होता है, इसको अदरक को सुखा के सौंठ बनाते हैं। तो अब हम इसमें 1 इंच के करीब अदरक को ग्रेट कर देंगे। ये ग्रेटर से इसमें ऐड करेंगे 5 से 6 तुलसी के पत्ते। ये खांसी जुखाम और कफ से आपको बहुत जल्दी राहत देते हैं। बुखार में भी ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होते हैं और घर में तुलसी तो सभी की अलग ही होती है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ये 5 से 6 तुलसी के पत्ते। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे ये गुड़। गुड़ इसलिए ऐड करेंगे क्योंकि इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा हो जाएगा गुड़ से। तो हम बच्चों को देंगे तो बच्चे इसको आसानी से पी लेंगे। तो अब हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। गुड़ गर्म तासीर का होता है और इसके कई सारे फायदे भी होते हैं। हम इसमें ऐड करेंगे ये हरी इलायची। इसको कूट के इसमें ऐड कर देंगे। इसको हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। 1 गिलास पानी लिया था हमने, तो कम से कम आधा गिलास पानी रह जाना चाहिए, तो उतना हमें ये बॉईल करना है। काढ़ा बनके हमारा तैयार हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और आप देख सकते हैं 1 गिलास पानी लिया था तो इसकी क्वांटिटी आधा गिलास रह गई है और काढ़ा हमारा अच्छे से बनके तैयार हो गया है। अब हम इसको एक बर्तन में छान लेंगे। तो ये देखिए काढ़े को मैंने एक बर्तन में छान लिया है अच्छे से और काढ़ा हमारा बनके तैयार हो गया है। ये काढ़ा आपको सर्दी जुखाम खांसी में काफ़ी असरदार होता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें इसको। और अब मैं इसको एक कांच के ग्लास में या आपके पास कोई कांच का कंटेनर हो उसमें भर के रख देंगे और इसको हम 4 से 5 दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको बताऊंगी कि इसको लेना कैसे है। काढ़े को हमें अगर बच्चों को देना है तो 1-1 चम्मच 2 टाइम देना है, सुबह शाम। और अगर कोई बड़ा या बूढ़ा ले रहा है तो इसको 2-2 चम्मच लेना है
3 टाइम, और ये काफ़ी जल्दी असर करेगा और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होंगे। अगर आपको मेरी ये काढ़े की रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, रेसिपी को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और शेयर करें। थैंक यू।